الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے انتہائی واجب الاحترام عزیز ساتھیو، محترم معزز ناظرین کرام، انسان دنیا میں آتا ہے تو اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا، ماں کی گود میں آتا ہے، پرورش پاتا ہے، پہلی درسگاہ اس کی وہ ماں کی گود ہوتی ہے، سیکھنے کو اس کو سب کچھ وہیں سے ملتا ہے، حاصل کرنے کو سب کچھ اس کو وہیں سے ملتا ہے، جو گھر کی تربیت ہوتی ہے وہ اس کی تربیت ہوتی رہتی ہے، جیسے گھر والے ہوتے ہیں ویسے اس کی تربیت ہوتی رہتی ہے، ایک دن آتا ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے، اسکول جاتا ہے، پھر اسکول میں اس کے دوست ملتے ہیں، اس کے اسکولی تعلیمی نظام شروع ہو جاتا ہے، پھر مدرسے کا نظام شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ اور بڑا ہوتا ہے، اس کی خواہشات ہو جاتی ہیں، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، میں یہ کروں گا، بس دنیا میں مصروف، پھر کبھی سوچنا بنگلے لینا ہے، کبھی سوچنا کہ یہ کرنا ہے، کبھی سوچنا ہے وہ کرنا ہے، اس سے آخرت والی زندگی بھولی ہوتی ہے کہ آیا میں نے قبر میں بھی جانا ہے، آیا میں نے اللہ کو بھی اپنی جان دینی ہے، وہ بھول جاتی ہے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ماں باپ نے اس کی صحیح تربیت نہیں کی ہوتی، نیک بچے کی جب گھر میں تربیت ہوتی ہے نیک طریقے سے، پردے کی تربیت سے، پردہ دکھانا، سکھانا بچوں کو، بچیوں کو، وہ جب کل جدھر جاتی ہیں تو وہ ان کے دل میں خوف ہوتا ہے، وہ جب ایک نئے ماحول میں خود کو ایڈجسٹ کرنا چاہتی ہیں جو شریعت کے مخالف ہوتا ہے تو وہ اس میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتی، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے، اس کی کیا وجہ، جس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے شروع سے ایک تربیت نہیں پائی ہوتی، تو آج ہم نے ایک تربیت پہ خود کو لگانا ہے، ابھی گھر سے کوئی بندہ عالم نہیں نکلتا، ماں کی گود سے کوئی بندہ مفتی نہیں بنتا، ماں کی گود سے کوئی صوفی نہیں بنتا، یہ سارے ہم دنیا میں سیکھتے ہیں، صحبت کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے، یہ آج میری بات یاد رکھیں، صحبت کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے، دوستوں کے ساتھ بیٹھو گے ان سے سیکھو گے، اگر آپ کا دوست صحیح ہوا، آپ کو صحیح راستے پر لے جانے والا ہوا تو آپ سیکھ جاؤ گے، سیکھنے سے مراد آپ کیا سیکھو گے، آپ اس کے نقش قدم پہ چلو گے، اگر دوست ماں باپ کا نافرمان ہوا، اپنے ماں باپ کے ساتھ جیسے سلوک کرتا ہوا، وہ آپ کو بھی بولے گا ماڑا پپلار سکے پمور سکے زمڑا تپوس مکو بارو زیادہ کوا وکو، یہ پہلا اسٹیپ ہوتا ہے، ہمیں چاہیے ہم اپنی اولاد کو سمجھائیں، اپنی اولاد کی تربیت کریں کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا، یہ یاد رکھیں میری بات، جب نافرمان اولاد ہوتی ہے نا یہ بہت بڑی ٹینشن ہوتی ہے، نافرمان اولاد بہت بڑی ٹینشن، بہت بڑی ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں اس کے والدین، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے ہم نے ان کی تربیت ٹھیک نہیں کی ہوتی، غلط محفلوں میں چھوڑتے ہیں، پھر کل جب کچھ ہو جاتا ہے پھر ہم نے سر پکڑا ہوتا ہے کہ یہ کیا ہوگا وہ کیا ہوگا، اکثر مسائل ہمارے پاس بھی ایسے آتے ہیں کہ ہمارے بچے ہماری بات نہیں مانتے، ٹھیک ہے بچے کی بات ماننا نہ ماننا یہ آپ کی فرض بنتا تھا کہ بچے کو کیسے آپ کی تربیت کرتے ہو، کیسے وہ بات مانتا ہو کیسے نہ مانتا، قرآن میں تو آتا ہے اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا کہ اپنی والدین کو اف بھی مت کرو، والد جو ہوتا ہے ہمارے لیے کیا کرتا ہے،
एक बंदा था, मैं एक घर गया इस्लामाबाद में, गुज़श्ता रात की बात है। तो वहाँ मैं बैठा था, बहुत हाई फाई लोग थे। तो बेटा मेरे साथ बैठ गया, उसके वालिद ने मुझे बोला, बहुत वहाँ पे एक सरकारी उहदों पे फायज़ है, मुझे बोला कि ये मेरी बात नहीं मानता। तो मैं ऐसे ही बैठ गया साथ, हमारी हम उम्र था, हमारी एज का था, बल्कि हमसे थोड़ा बड़ा होगा। तो मैं उसके साथ बैठा, मैंने कहा कि क्या वजह, आप क्यों बात नहीं मानते। कहता है, मेरे लिए मेरे वालिद ने क्या किया है, आप खुद, ये उसके अल्फाज से कहता है, मेरे वालिद ने मेरे लिए क्या किया है। मैंने कहा मसलन। कहता है, बस मेरे लिए मेरे वालिद ने कुछ नहीं किया। मैंने कहा, ये जो आज तू इतना बड़ा हुआ है, आज तुम काम काज नहीं करते, यूनिवर्सिटी जा रहे हो, तुम्हारा ख़र्चा कौन उठाता है, तुम्हें सुबह निकलते हो पैसे कौन देता है, मंथली पैसे तुम्हें कौन देता है, तुम्हारे ट्विटर के खर्चे कौन उठाता है। वो चुप हो गया, ऐसे मुझे देख रहा था। मैं कहा, आज तेरे लिए तेरे वालिद ने अपनी जान कुर्बान कर दी हो, तू आज बोलता है मेरे लिए मेरे वालिद ने क्या किया है, इतनी घटिया सोच। कहता, नहीं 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 हजरत, बात ऐसी नहीं थी, उधर वो लड़के थे, वो कहते हैं मेरे लिए मेरे वालिद ने। मैंने कहा, उनको मत देखो, आप खुद को देखो। तो औलाद की तरबियत खुद करोगे, ये ना कोई और करेगा ना कोई करेगा, नेक सोबत उसको दोगे, खुद ब खुद ठीक होगी। आज ये औलाद के बहुत बड़े मसले बने हुए हैं। कब्र वाली जिंदगी हमें याद करनी चाहिए, रखनी चाहिए अपने। रात को सोने से पहले सबको माफ करके सो जाओ, सबको माफ करो। जिसने आपके साथ बुरा किया उसको भी माफ करो, जिसने आपके साथ ज्यादती किया उसको भी माफ करो, जिसने आपके साथ बुरे सलूक किया उसको भी माफ करो। दिल को साफ कर दो, शीशे की तरह इसको साफ करो। ये दिल अल्लाह का, अल्लाह को दे दो, इसमें गैर को मत डालो। तसव्वुफ वाले हजरात फरमाते हैं कि जिस घर में कुत्ता हो उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते, जिस घर में प्रिंट तस्वीर हो उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं दाखिल होते, जिस दिल में गैर की मोहब्बत उस दिल में अल्लाह कैसे दाखिल होगा। आज लम्हे फिक्री है यही है। आज हम फजूल कामों में मसरूफ हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामोज के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। मैंने कल एक चीज़ अपलोड की थी व्हाट्सएप पे कि हमारे पास शायरी लगाने के लिए, फजूल बातें लगाने के लिए, फनी वीडियो लगाने के लिए हमारे पास बहुत टाइम होते हैं, और जब नामोसे रिसालत की बात आती है कोई अपनी कुर्बानी देता तैयार नहीं होता। नबी अलैहिस्सलाम ने हमारे लिए रातों को रो रो कर दुआएं की हैं, आज नबूवत के दावे लोग कर रहे हैं, ये क्या वजह है? आज हमारी कमजोरी है, नबूवत का दावा इतनी बड़ी बात, तो सोच से भी बाहर बातें। अताउल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि ये पाकिस्तान की सरजमीन ऐसी सरजमीन है, बहुत मैं बात भूल रहा हूँ, कहते जिसका दिल चाहे खुदा बन जाता है, जिसका दिल चाहे वो नबी बन जाता है। अपने अंदर इश्क पैदा करो, सिर्फ नाम से उम्मती मत बनो। आज मैं आप लोगों को हल्फियन कहता हूं, हल्फन उठा कर कहता हूं, कसम से जिस बंदे ने एक बार कलमा पढ़ा हो जिंदगी में, नमाज बिल्कुल ना पढ़ी हो, रोजा बिल्कुल ना रखा हो, जिस बंदे ने पूरी जिंदगी में एक बार कलमा पढ़ा हो, नमाज ना पढ़ी हो, रोजा ना रखा हो, सिर्फ मुसलमान हो, वो अगर सुनता है कि नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी हो रही है, नाउज़ु बिल्लाह, उसके खून दौड़ता है, ईमान की चिंगारी उठती है। आज अपने अंदर ईमान की चिंगारियां जगाओ। कोई इस्लामाबाद में नबूवत का दावा कर रहा है, कोई पिशावर में नबूवत का दावा कर रहा है, ये कौन सी सरजमीन है? हमारे हुक्मरानों को भी चाहिए इसके लिए कानून बनाना चाहिए। जो कानून बना हुआ 8-8 महीने तक, 2-2 सालों तक पेंडिंग में पड़ा होता है, फिर क्या होता है? आसिया मलूना जैसे काम होता है, उसको रिहा कर दिया जाता है, बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। मुसलमानों के आप लोग किस उसके साथ होकर, आप तो मुसलमानों के अकायद के साथ खेल रहे हो, आप तो मुसलमानों के ईमानी जज्बात के साथ खेल रहे हो। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने फरमाया था, कादियानी जो है वो सिर्फ इस्लाम का गद्दार नहीं, वो मुल्क का भी गद्दार है। आज कादियानियों को क्यों सपोर्ट हो रही है? हमारी कमी है, आज हम में कमी है। अल्लाह ने उस बच्चे से, गाजी खालिद से ऐसा काम ले लिया कि जो बड़े बड़े बुजुर्गों से नहीं लिया। ये तो अल्लाह ताला के मुंतखब शुदा लोग होते हैं। गाजी अलमदीन के पास जब उसने राजपाल को
उसने जो किताब लिखी थी नाऊज़ बिल्लाह, नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की, तो उसको तो बहुत प्रोटोकॉल देते थे वहाँ पे। वहाँ पे जब उसकी हर रोज़ाना छुरा तेज करता था गाजी अलमदीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह। एक दिन ऐसे हुआ कि वालदा ने पूछा, ये छुरा क्यों तेज करते हो? उसने क्या कहा, कहता है वो एक बंदा, उसने नबूवत का दावा किया, उसको मैं मारूंगा। तो वालदा हंस पड़ी, कहता तुम घर के काम नहीं करते, उसको क्या मारोगे? ये मैं एक बुजुर्ग का बयान सुन रहा था, एक आलिम दीन वो बयान में बता रहे थे, किधर कोई कॉन्फ्रेंस थी, मैं भी वहीं पर बैठा था, तो वो बयान में बता रहे थे। तो वालदा ने ये बात की कि तुम घर के काम नहीं करते, तुम क्या करोगे? चलो, वालदा ने वो किया, हौसला बढ़ाया कि इतनी सोच, अल्लाह तुम्हें कामयाब करे इस सोच में। एक दिन गया वो राजपाल को छुरे से कत्ल कर लिया, आ गया, रास्ते में बाजार में कोई जलसा हो रहा था, जलसे में पूछा, ये क्या, किस चीज़ का जलसा है? उधर कोई आलिम बयान कर रहा था, राजपाल ने नबूवत का दावा की, ये क्या वो किया, तो उसने तो उधर काम तमाम किया हुआ था, उसने काम तमाम किया था गाजी अलमदीन ने, घर आ गया भी, फिर अदालत हुई, जेल हुई, जेल चला गया। जब जेल गया तो अल्लामा इकबाल और काजी आजम इनमें से कोई आया पास, मैं वाकये को भूल भी रहा हूँ, हाँ काजी आजम मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह के पास आए कि हम आपका केस लड़ते हैं। उस टाइम तो अमेरिका का दौर था, अंग्रेज़ का निज़ाम था, कहते हम आपका केस लड़ते हैं, आप सिर्फ इतना कहो कि मैं इस वक्त नशे में था, क्योंकि गाजी अलमदीन हर वक्त नशा करता था। तो गाजी अलमदीन का जवाब आया कि जना साहब, जीती हुई बाजी क्यों हरवाते हो मुझ पर, जीती हुई बाजी क्यों हरवाते हो मुझ पर, मैं तो रोज़ाना रसूलुल्लाह सल्लम का दीदार करता हूँ। आज उनके दिलों में ईमान था, जज्बा था, हमें चाहिए कि हम अंबिया की रिस्पेक्ट करें, अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुसलमान कर दें, हमारे हुक्मरानों को चाहिए इसके लिए, जो हमारे मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह, ज़ुल्फ़िकार अली भट्टो रहमतुल्लाह अलैह ने जो कानून बनाया था उस पर अमल तो हो ना। आज क्यों अमल नहीं हो रहा नमाज़ रिज़ालत के बारे में? जो नमाज़ रिज़ालत की गुस्ताखी करता उस पर तो कुछ होता ही नहीं है, उसके लिए कुछ कानून ही नहीं होता। आप थोड़ी सी तोहीन अदालत कर लें, तोहीन अदालत की रट चल जाती है, और नमाज़ रिज़ालत जो करता है उसके लिए कोई कानून नहीं होता। आप लोगों से तोहीन अदालत बर्दाश्त नहीं हो सकती, हमसे तोहीन रिसालत कैसे बर्दाश्त होगी? हम तो मुसलमान हैं, जिसके दिल में, मैंने आपको पहले बताया, जिसके दिल में थोड़ा सा कलमा है, कलमे की थोड़ी सी, एक बार कलमा पढ़ा है लेकिन मुसलमान है, वो जब ये बात सुनता है तो उसके अंदर चिंगारियां उठती हैं, उसके वजूद हिलता है। ये गाजी खालिद फैसल की वीडियो देख रहा था, किधर सफर पे था, तो आंखें रो रो के मेरी आंसू बेख्तियार मेरे आंसू बह रही थी। गाजी खालिद फैसल की वीडियो देख मेरे आंसू बेख्तियार बह रहे थे। मैंने कहा, देखो यार, इस बच्चे से अल्लाह ने कौन सा काम ले लिया, अल्लाह ने इसको कैसे कबूल कर लिया। इतना रोया मैंने, कहा ये क्या होगा, अल्लाह इसकी हिफाजत फरमा, बस हम यही कर सकते हैं ना, हम यही दुआ कर सकते हैं ना। आज हमारे अंदर क्यों ये जज्बे नहीं है, क्यों ये वलवले नहीं है? कोई उठता है नबूवत का दावा करता है, कोई उठता साहबा की शान में गुस्ताखी करता है, ये कौन सा दीन चल रहा है? हमें तो कुरान दिया गया है, कुरान में सब कुछ बताया गया है, कुरान तो हमारी टाइटल किताब कुरान है हमारी। आज हम अंग्रेजों के पीछे पड़े हुए हैं, आज हम गैरों के पीछे पड़े हुए हैं। हमें चाहिए, हम एक मजहब में हम जब बैठे हैं, हम मुसलमान हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। ये न बरेलियों का मसला है, न देवबंदियों का, ये सब मुसलमानों का मुत्तफिका मसला है। हमारे नबी अलैहिस्सलाम की शान में क्यों गुस्ताखी होती है, क्यों कोई पूछने वाला नहीं है, क्यों कोई पूछने वाला नहीं है? आज इस बातों को गौर किया जाए, इस बातों पर सोचा जाए कि हम क्या चाहते हैं, हो रहा क्या है, हम क्यों गाफिल हैं, मौत वाली जिंदगी से हम क्यों गाफिल हैं? जब अल्लाह ताला हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को ये ड्यूटी हवाला कर रहे थे कि आपने लोगों की जानें रूह कबज करनी है, तो हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने उनको अल्लाह ताला को फरमाया कि ये सारे लोग तो मुझे बोलेंगे अपने उसमें, ये सुबह में एक बयान सुन रहा था कि ये सारे लोग तो मुझे ये बोलेंगे कि आप
ये इसराइल अभी रूह कब्ज कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, अल्लाह ताला ने फरमाया ये बात नहीं होगी। बात ये होगी कि ये लोग दुनिया में इतने मसरूफ़ होंगे, मफहूम ऐसे बात का, ये लोग दुनिया में इतने मसरूफ़ होंगे कि ये कभी बोलेंगे किसी को स्टैंड लग गया मर गया, किसी को हार्ट अटैक से मर गया, कोई एक्सीडेंट से मर गया, किसी की उम्र ज़्यादा थी मर गया, किसी का दिल का वाल बंद हो गया मर गया, ये इन चीज़ों में लगे रहेंगे। हालांकि मौत जो होती है वो आवाज़ नहीं देती आती, मौत से पहले मौत की तैयारी करो। कहते हासिबू अल्लाह तो हासिबू, अपना हिसाब करो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब ना हो जाए। हम किस दुनिया में मसरूफ हैं? ये धोखे के घर में मसरूफ हैं, इसको तो अल्लाह ताला रहमत की नज़र से भी नहीं देखता, हम इसमें मसरूफ हैं। इतनी छोटी सी दुनिया में इतनी बड़ी जन्नत हम भूल रहे हैं। दोस्तों की खातिर हम क्या क्या कर लेते हैं, नाउज़ुबिल्लाह गलत काम भी कर लेते हैं कि दोस्त खुश हो जाए, वो अल्लाह जो नाराज़ हो रहा है उसका क्या होगा? कभी ये सोचा है? वो अल्लाह जो नाराज़ हो रहा है उसका क्या होगा, कभी सोचा है? नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत छोड़ दो दोस्तों की खातिर, शादी आए नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को छोड़ दो दोस्तों की खातिर, लोग क्या कहेंगे? ये कौन सा दीन है हमारा? लोगों की खातिर हम दीन अपना रहे हैं, लोगों की खातिर हम अल्लाह को वो कर रहे हैं। आज हमारे अंदर एक जज्बा नहीं है ईमान का, ईमान का जज्बा होना चाहिए। गुनाह के काम करते वक्त रुक जाओ, तुम दो हो तीसरा अल्लाह है, तुम तीन हो चौथा अल्लाह है, तुम एक हो दूसरा अल्लाह है। وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, और मैं तुम्हारी शरक से ज्यादा करीब हूं। अल्लाह ताला तो हमारी शरक से ज्यादा करीब है। आज हम उस अल्लाह को भूल गए जिसने हमें जिंदगी दी है, जिसने हमें इतनी नेमतें दी हैं। कितनी नेमतें अल्लाह ने हमें दी हैं, हम अल्लाह को भूल गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों को भूल गए, साहबा ने जो हमारे तक दीन पहुंचाया उसको भूल गए। ये तो ना हुई जिंदगी, इस जिंदगी इस ऐसी जिंदगी में रहना क्या है कि सिर्फ खाने पीने के लिए, जानवर भी तो खाने पीने के लिए रहे। आज अपनी तरफ सोचो, अपनी फिक्र करो, ये दुनिया खत्म हो जाएगी। मैं आपको वल्ला कह रहा हूँ, ये दुनिया इधर ही खत्म हो जाएगी। 70 साल 60 साल के बंदों के साथ बैठो, उससे बोलो आपकी जिंदगी कैसे गुजरी है, वो आपको यही कहेगा कि कल का दिन था। ऐसे हमारे साथ बैठो नौजवान लड़कों के साथ, आपकी ज़िंदगी कैसे गुजरे, हम खुद सोचते हैं हमारे कल बचपन हमारा कल का दिन था, हमारी 5th class 2nd class 1st class कल का दिन था। आज हम इतने बड़े हो गए, मैं खुद अपने साथ ये सोचता हूँ कि मैं आज इतना बड़ा हो गया, आज दाढ़ी आ गई, मूछें आ गई, इतना वो हो गया, ऐसे हर कोई ये सोचता होगा। तो अपनी फिक्र करो, ये दुनिया यहीं ख़त्म हो जाएगी। जब कॉलेज स्कूल के पेपर्स होते हैं, बच्चे कितने तैयारी करते हैं, 3-3 महीने पहले अपने ऊपर नींदे आराम कर देते हैं, नमाजें शुरू कर देते हैं, रोटी खाना बंद कर देते हैं, न रोटी की फिक्र न कुछ, बस ट्यूशन और उस्ताद और ये बस पेपर हैं और कुछ नहीं है। अल्लाह ने हमें दुनिया में इम्तिहान के लिए भेजा, और इम्तिहान ऐसे सवाल बताए उसके जवाब भी हमें बताए कि ये सवाल है और इस जवाब में हमारी कामयाबी है, हम फिर भी वो छोड़ देते हैं, हम फिर भी वो भूल जाते हैं, तो हम खसारे की तरफ जा रहे हैं नहीं जा रहे। अल्लाह पाक इन बातों पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल।